اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی فیورٹ سورتوں میں سے یہ ایک سورت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ابتدائی آخری آیات کی بھی فضیلت بیان کی ہے دجال اور فتنہ دجال کے حوالے سے. یعنی سورت بنی اسرائیل کے آخر میں ذکر آیا تھا المسیح الدجال کا. تو صحیح احادیث میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص سورت کاف کی پہلی 10 آیات کی تلاوت کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو دجال سے محفوظ رکھے گا. پھر ایک دوسری روایت میں ہے کہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ جو سورۃ کہف کی آخری 10 آیات کو اپنے دل میں محفوظ کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی فتنہ دجال سے حفاظت فرمائے گا. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص جمعے کے روز سورۃ کہف کی تلاوت کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو ایک نور عطا فرمائے گا. یعنی ایک ایسی نور ایسا نور بصیرت عطا فرمائے گا, اس کے دل میں ایک ایسی روشنی پیدا کرے گا جو آنے والے جمعے تک اس کے پاس رہے گی. یہ سورۃ پڑھ کے اندازہ ہوگا کہ وہ نور بصیرت کیا ہے اور اسی سے اندازہ ہوگا کہ پھر وہ فتنہ دجال جو ہے وہ کیا ہے. اس سورت کو بحثیت مجموعی اگر آپ پڑھیں گے تو یہ سورت دنیا اور آخرت میں فرق کرنے والی ایک سورت ہے. کمپیریزن ہے دنیا اور آخرت کا کہ آخرت اصل ہے اور یہ نقل ہے, لیکن جیسے امتحان میں ٹرکی کوئسچنز ہوتے ہیں نا کہ جن میں تھوڑا سا الجھن ہوتی ہے کہ طالب علم کو اس کے سمجھنے میں دقت پیش آتی ہے اور طالب علم غلط جواب دے بیٹھتا ہے, دنیا کو اللہ تعالیٰ نے ہمارا امتحان لینے کے لیے پرکشش بنایا ہے تاکہ وہ آزمائے کہ ہم میں سے اچھے عمل کرنے والا کون ہے. اس کی ابتدائی آیات میں ایک آیت آئی ہے کہ اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا, یقیناً زمین پر جو کچھ ہے ہم نے اس کو اس کے رہنے والوں کے لیے بڑا پرکشش بنایا ہے, لبھانے والا. کیوں بنایا ہے؟ لِنَبْلُوَهُمْ, تاکہ ہم انہیں آزمائیں اَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, کہ ان میں سے اچھے عمل کرنے والا کون ہے. اَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, کہ ان میں سے اچھے عمل کرنے والا کون ہے. اور اس کے آخری 10 آیات میں دو آیات ہیں, قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا, اے نبی کیا ہم آپ کو بتائیں کہ اعمال کے اعتبار سے سب سے زیادہ گھاٹے میں رہنے والے ورسٹ لوزرز کون سے ہیں. الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا, وہ کہ جن کی تمام سعی و جہد دوڑ دھوپ دنیا ہی کی زندگی میں گم ہو کر رہ گئی, بھٹک کر رہ گئی, کھو کر رہ گئی. وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا, اور وہ یہ سمجھتے رہے کہ ہم بڑا تیر مار رہے ہیں, وی آر میکنگ دا بیسٹ پرفارمنس. اور آج اگر ہم اپنے آپ کو دیکھیں اور گرد و نما میں دیکھیں, ہم سب اس کی تصویر ہیں کہ ہماری سوچ فکر صبح دنیا شام دنیا دن دنیا رات دنیا
ख्वाब में भी दुनिया देखते हैं, यहां तक कि कभी अल्लाह ताला के साथ हमें कुछ राबता नसीब हो जाए तो अल्लाह ताला से मांगते भी दुनिया ही है। हालांकि अल्लाह ताला से मांगने की असल चीज तो आखिरत है। तहज्जुद के वक्त की मांगने की असल दुआ क्या है? इस्तिग़फार, व बिल असहारी हुम यस्तग़फिरून, और सहरी के वक्त वो मग़फ़िरत मांगते हैं, इस्तिग़फार करते हैं। हमें कभी तहज्जुद पर उठना नसीब हो जाए तो हम ले देकर चार नफल पढ़ के दुआ क्या करेंगे? या अल्लाह फलानी पेमेंट आ जाए, ये मेरा कारोबार जो है ये चमक जाए, फलाने बच्चे को मेडिकल कॉलेज में दाखिला मिल जाए, फलां बच्चा जो है वो CSS कर ले। सब दुनिया ही दुनिया, दुनिया ही दुनिया। जो ये दुनिया क्या है, ये असल में इम्तिहान है। इसके वस्त में कहा गया है कि ये जो खुलासा है दुनिया की कशिश का, वो दो चीजें बयान की हैं, अल मालु वल बनून ज़ीनतुल हयात दुनिया। माल और बेटे ये दुनिया की जिंदगी की असल जेब व जीनत अट्रैक्शन है। बड़े बड़े बावसूल लोग, लेकिन जब बच्चा FSC का इम्तिहान देता है तो नंबर लगवाने के लिए चल पड़ते हैं, इल्ला माशाल्लाह, ठीक है ना? तो ये दुनिया इम्तिहान है और यही इस सूरत का असल हासिल है। लेकिन इस मजमून को वादे किया गया है मिसालों से, यानी इस सूरत में एक सूरत है, 12 कुल रकू हैं, 110 गालिबन कुल आयात हैं इसकी, लेकिन इसमें कई किस्से हैं। सबसे पहला किस्सा असहाबे काफ का, उसके बाद किस्सा पांचवें रुकू में दो अशखास का, उसके बाद फिर किस्सा हजरत मूसा और हजरत खिजर का, और उसके बाद फिर किस्सा हजरत ज़ुल्करनैन का। लेकिन ये हर किस्सा जो है इस मजमून से मुताल्लिक है, वो कंपैरिजन करता है खैर और शर का, दुनिया और आखिरत का। असहाबे काफ का वाकया जो है ये कुछ गरीब लड़कों का वाकया है, लेकिन बावसूल, दीन पर कायम रहने वाले, बातिल से ना दबने वाले। जब बादशाह ने उन्हें फोर्स किया शिर्क करने पर, उन्होंने शिर्क नहीं किया, जान चुरा के भाग गए, एक गार में जाकर पनाह ले ली। अल्लाह ताला ने उनको 309 साल तक वहां जिंदा रखा। इसके मुकाबले में यानी लास्ट बट वन रुकू जो है, यानी दूसरा तीसरा और कुछ चौथा रुकू जो है वो असहाबे काफ के वाक्य पर मुश्तमिल है। उधर से उल्टी तरफ से गिने तो आखिरी रुकू के से पहले हजरत ज़ुल्करनैन का वाक्य है। ये कौन है? ये एक बादशाह है बहुत बड़े, लेकिन हैं अल्लाह के नेक बंदे, जालिम नहीं है। दुनिया की अट्रैक्शन जो है वो उनको लुभा नहीं सकी, उनको गिरफ्तार नहीं कर सकी, वाक्य मुकाबले में आ गया। अच्छा, फिर इस वाक्य के अंदर एक और जिमनी वाक्या था कि जब कुरैश ने आकर बनी इसराइल की शह पर हुजूर साहब से तीन सवाल पूछे थे कि रू क्या होती है, असहाबे काफ कौन थे, ज़ुल्करनैन कौन थे, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे कहा कि मैं कल बताऊंगा। यानी आपके जहन में क्या था कि वही आएगी तो मैं इनको जवाब दे दूंगा। बस नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ इंशाल्लाह कहना भूल गए। मैं नहीं समझता कि आपके दिल में भी नहीं होगा, लेकिन जिनके रुतबे ऊंचे होते हैं, मैंने पहले भी अर्ज किया है आपसे कि अल्लाह ताला उनकी छोटी सी जो कमी है उसको भी माफ नहीं करता, गुनाह तो बहुत दूर की बात है। तो तकरीबन दो हफ्ते तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही नहीं आई। रोज आते पूछने के लिए, जब बताएं आप कहते कल बताऊंगा, कल बताऊंगा, कल बताऊंगा, कल बताऊंगा। असहाबे काफ का वाकया बयान करते करते बीच में कहा वला तकूलन लिशयइन इन्नी फाइलुन ज़ालिका गदन इल्ला इंशाअल्लाह। कभी ना कहो कि मैं ये काम कल करूंगा, मगर इस शर्त के साथ कि अगर अल्लाह ने चाहा। वज़कुर रब्बा का ऐसा नसीता, और जब भूल जाए अल्लाह को याद करना और कहना कि क्या अजब कि अल्लाह ताला मुझे इससे बेहतर अता कर दे। और इसके मुकाबले में उल्टी तरफ से गिने तो फिर वो हजरत मूसा और हजरत खिजर का वाकया है कि वो वाकया क्या था कि तीन वाकयात पेश आए हजरत खिजर और हजरत मूसा को
उन तीनों में से दो जो वाकयात थे, पहले दो वो अपेरेंटली बुरे वाकयात थे, बच्चे का कत्ल कर देना वालदैन के लिए बहुत बड़ा सदमा है, और कश्ती को नुमाया तौर पर डैमेज करना, ये मल्लाहों के लिए बहुत बड़े नुकसान की बात थी। लेकिन बाद में हमें बताया कि वो दोनों जो हैं वो फायदे के थे, मल्लाहों की कश्ती छिनने से बच गई थोड़े नुकसान के साथ, और वालदैन को अल्लाह ताला ने निमुल बदल अता कर दिया। और तीसरा जो वाकया था कि एक ऐसी बस्ती जिसके रहने वाले बड़े बदतमीज थे, बद अखलाक थे, खाना मानने के बावजूद उन्होंने मेहमानों को खाना नहीं खिलाया, मुसाफिरों को, लेकिन जाते जाते हजरत खजर ने उनकी दीवार सीधी कर दी, और वो भी क्या था, अपेरेंटली उनका भला किया लेकिन असल में उनका नुकसान किया। तो ये दुनिया में जो कुछ भी हो रहा है इसके जाहिर से धोखे ना खाना, वो बात जो हम सूरह यूसुफ में पढ़ चुके हैं कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को भाइयों ने कुएं में फेंका, एक बहुत ही घटिया हरकत थी जो उन्होंने की, लेकिन अल्लाह ताला ने उसी हरकत को इस्तेमाल किया हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिस्र के सबसे बड़े ऐवान तक पहुंचाने के लिए। तो यू डोंट नो, वो जो मैंने कहा था ना कि अल्लाह ताला के हर काम पर शुक्र, और खास तौर पर जिंदगी के वो वाकयात कि जिनको आपने समझा था कि वो बड़ा बुरा हुआ आपके साथ, उनको याद कर करके अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कि या अल्लाह तेरा शुक्र है, वो तुमने जो किया था, तूने जो किया था ठीक किया था, तू ठीक ही करता है, तू गलत नहीं करता, मैं तेरा शुक्र अदा करता हूं, मैंने जो उस पर नाशुक्री की थी मैं उससे माफी मांगता हूं। तो फिर आप देखिएगा इंशाल्लाह वो कैसे वो सब चीजें जाहिर होंगी आप पर, कि वो जो गलत था वो गलत नहीं था, और वो जिस पर आपने नाच गाने कराए थे और झूमर डाले थे और पता नहीं क्या कुछ किया था, वही चीजें जो है वो आपके लिए बहुत ही नुकसानदेह साबित हुई। ये खास तौर पर वो बेटी पैदा होती है तो हमें बड़ा सदमा सा होता है, बेटा पैदा होता है तो हम पता नहीं क्या क्या अल्लाह ताला की नाफरमानी के काम जो है वो करते हैं उस मौका पर, लेकिन जब वक्त गुजरने के बाद पता चलता है, जब बेटा आपको थाने और कचहरियों में रुलाता है, हर तरफ से आपको उसके उलामे मिलते हैं, फिर महसूस होता है कि नहीं कोई अच्छी बात नहीं थी कि ये बेटा मुझे अल्लाह ने दिया था, बेहतर होता कि ना ही देता, बेहतर होता है इसकी बजाय अल्लाह मुझे कोई बेटी दे देता। तो ये उसके साथ आ गया। फिर पांचवें रुकू में दो अशखास का किस्सा है। ये अशखास जो हैं, अगर आपको याद हो, जो बड़े हैं उनको याद होगा कि अशफाक अहमद साहब का एक सीरियल हुआ करता था रेडियो पाकिस्तान पर, जो साल हर साल चला, तल्कीन शाह। ये दो अफराद की कहानी थी, एक अमीर आदमी है जो बजाहिर एक अच्छे रिप्यूट का मालिक है लेकिन है दो नंबर, और उसका एक मुलाजिम है हिदायतुल्ला जो बड़ा शरीफ आदमी है और बड़ा फेयर है। वह भी दो अफराद का किस्सा है, वहां पहुंचेंगे इंशाल्लाह, तफसील आपके सामने आ जाएगी। छठा रुकू जो है ये बुनियादी बात आखिरत और दुनिया का मुवाजना। पहले दुनिया की मिसाल दी कि दुनिया की मिसाल जो है वो एक खेती की सी है, आसमान से पानी बरसता है, वो जमीन में जज्ब होता है, वहां से पौधा निकलता है, बड़ा होता है, फिर खुश्क हो जाता है, फिर चूरा चूरा हो जाता है, और आखिरत में नतीजा कुछ और निकलता है। इंसान की मिसाल भी ऐसे ही है कि एक बीज जो मां के पेट में परवान चढ़ रहा होता है उसमें आकर अल्लाह की तरफ से रूह शामिल होती है और फिर वो एक बच्चे की शक्ल में दुनिया में आता है, आहिस्ता आहिस्ता बड़ा होता है, जवान होता है, फिर बूढ़ा हो जाता है और फिर मर के मिट्टी हो जाता है। उससे अगली आयत में फरमाया अल माल वल बनून ज़ीनतुल हयात दुनिया, माल और बेटे तो दुनियावी जिंदगी की अट्रैक्शन है, वल बाकियात सालिहात खैरुन इंद रब्बिका सवाबन व खैरुन अमला, बाकी रहने वाली नेकियां तुम्हारे रब के नजदीक बेहतर है सवाब के एतबार से, व खैरुन अमला और अच्छी है उम्मीद रखने के एतबार से, नेक अमल होंगे तो उम्मीद की जा सकती है कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन दस्तगिरी फरमाएगा। उसके बाद फिर शैतान का है कि किस चीज ने रोका इंसानों को ईमान लाने से, मगर ये कि उन पर पहलों की सी सुन्नत पूरी हो, उन पर अज़ाब आए।
और फिर किस्सा आदम और इब्लीस का छोटा सा ग्लिंप है, और फिर उसके बाद जब हमने इंसानों को पैदा किया था तो उस वक्त हमने इन बदमाशों को गवाह नहीं बनाया था, ये उस वक्त मौजूद नहीं थे। तो ये दुनिया और आखिरत का कहो, फिर वो जो आखिरी रुकू की मैं आपको बात बता चुका कि क्या हम आपको बताएं कि अमाल के लिहाज से सबसे ज्यादा घाटे में रहने वाले कौन लोग हैं? अल्लज़ीना अदल्ला सावियुम फिल हयात दुनिया, वो कि जिनकी तमाम दौड़ धूप सही जो दुनिया की जिंदगी में भटक कर रह गई, वह यासबुना अन्नहुम यसुनुना सुना, और वो ये समझते रहे कि बड़ा तीर मार रहे हैं। उलाइक अल्लज़ीना कफरु बियायात रब्बिहिम, ये वो लोग हैं कि जिन्होंने अपने रब की आयात का इनकार किया, वरिकाई और उससे मुलाकात का, ज्यादा उनके सारे आमाल जाया हो जाएंगे और क्यामत के दिन जहन्नम का मुंह देखना पड़ेगा उनको। फिर इस सूरत के आखिर में जहन्नम के जिक्र के बाद जन्नत का जिक्र है, जैसे आम कुरान मजीद में होता है। शुरू में भी इस सूरत के जो आगाज हुआ है वह अल्लाह की हम्द से हुआ है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी अनज़ला अला अब्दिल किताबा, सारी तारीफ उस अल्लाह की है जिसने अपने बंदे पर किताब नाजिल फरमाई। लेकिन आखिरी रुकू में जाकर फिर अल्लाह ताला की कलिमात का तज़किरा है कि कुल लौ काना अल बहरु मिदादल लिकलिमात रब्बी, ऐ नबी कह दो कि अगर सारे समुद्र स्याही बन जाए मेरे रब के कलिमात लिखने के लिए। ये कलिमात क्या है? अल्लाह ताला के फैसले, वो जो मैंने अर्ज किया ना कि एक चेन ऑफ इवेंट्स है कि जो सुबह से लेकर अब तक हुई है, तो सुबह से लेकर इस वक्त तक सिर्फ मेरे बारे में अल्लाह ताला के कितने फैसले हुए हैं, सिर्फ मेरे बारे में, और जो आप सब हज़रात बैठे हैं इन सब के फैसले, और फिर सुबह से लेकर अब तक सारे फैसला बाद में बचने वालों पर कितने फैसले हुए अल्लाह ताला के, पूरे पाकिस्तान में बचने वालों पर कितने फैसले हुए, पूरी दुनिया के इंसानों के बारे में कितने फैसले हुए, फिर बाकी जो जानदार हैं उनके बारे में कितने फैसले हुए, पौधे फसलों के बारे में कितने फैसले हुए, सिर्फ आज की बात है यानी 18 घंटों की जो मैं कर रहा हूं, और फिर पीछे चले जाएं, ये सब कुछ जो है वो जब से दुनिया बनी है, ये कायनात बनी है, ये फैसले हो रहे हैं, उससे पहले से फैसले हो रहे हैं, तो वाकतन इंसान कांप जाता है कि कुल लौ कान अल बहरु मिदादल लिकलिमात रब्बी, कह दोगे अगर सारे समुद्र स्याही बन जाए मेरे रब के कलिमात लिखने के लिए, लनफिद अल बहरु, तो यकीनन समुद्र खत्म हो जाएगा इससे पहले कि मेरे रब के कलिमात खत्म हो। ये है अल्लाह ताला के कलिमात। भाई जिससे बात शुरू हुई, अल्हम्दुलिल्लाह, सारी तारीफ अल्लाह की है, मादे की तारीफ नहीं है। यानी मादियत क्या कहती है कि एलिमेंट्स जो हैं, सोडियम पोटेशियम नाइट्रोजन ऑक्सीजन हाइड्रोजन, ये एलिमेंट्स हैं, इनकी सिफात हैं, ये इटर्नल हैं। हमारा दीन क्या कहता है कि ये इटर्नल नहीं है, अल्लाह ताला की जात इटर्नल है, सारी खूबियां उसकी हैं, किसी चीज में अपनी कोई खूबी नहीं है, मगर जो उसने उसके अंदर पैदा की है वो आरजी है, अल्लाह की सिफात परमानेंट है, और अल्लाह ताला की सिफात मुतलक है, और गैरुल्लाह की सिफात जो है वो मादूद है। तो ये सारी है सूरत, इसको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तलकीन फरमा रहे हैं कि हर जुमे को यह सूरत पढ़कर इसके मजमामीन को अपने अंदर जज्ब कर लो, और अगर तुमने इनको जज्ब कर लिया तो इंशाल्लाह तुम्हें वो रोशनी मिलेगी जो आइंदा आने वाले हफ्ते के पास तक आपके पास रहेगी। तो फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी अनज़ला अला अब्दिल किताबा वलम यजअल लहू इवजा, सारी तारीफ उस अल्लाह की है कि जिसने अपने बंदे पर किताब नाजिल फरमाई, वलम यजअल लहू इवजा, और उसमें कोई टेढ़ नहीं रखी, वाज़े किताब, क़य्यमन, ठीक ठीक सीधी बात कहने वाली, ली युनज़िरा बासन शदीदन, ताकि वो खबरदार करे एक बड़ी जंग के बारे में, मिल्लदुनहु, जो उसकी तरफ से मुसल्लत होगी, वयुबश्शिर अल-मोमिनीन अल्लज़ीना यामलून अस-सालिहात, और खुशखबरी दे उन ईमान लाने वालों को जो नेक अमल करते हैं। किस बात की खुशखबरी? अन्ना लहुम अजरन हसना, के उनके लिए बेहतरीन अजर है। अच्छा, अब यह बड़ी जंग कौन सी जंग है, यह भी मालूम होता है कि वो दज्जाली फितने से मुतालिक, वो जिसके लिए अब पूरा वो ग्राउंड जो है वो तैयार हो रहा है। अब ये जो कोरोना वायरस का ये जो हंगामा है ये खत्म होगा, अब एक तो छीना झपटी होगी, हर तरफ लड़ाई लड़ाई होगी इंसानों के दरमियान, मुख्तलिफ जो कारोबारी शोबे हैं उनके दरमियान,
फिर मुल्कों के दरमियान। और जैसा कि मैंने अर्ज किया था कि ऐसा मालूम होता है कि चाइना जो इकोनॉमिकली बहुत मजबूत हो गया था, अब ये चाइना के खिलाफ यूएनओ के प्लेटफॉर्म से या पाबंदियां लगवाएंगे और या जैसे इराक के लिए और अफगानिस्तान पर चढ़ाई करने के लिए उन्होंने यूएनओ से मैंडेट लेकर इराक पर हमला किया, अफगानिस्तान पर हमला किया, या ऐसी ही कोई हरकत जो है वो फिर चाइना के बारे में करेंगे। अच्छा, अब उसकी तैयारियां इन्होंने बहुत पहले की हुई हैं, यानी अमेरिका के बैड़ी बेरे जो हैं वो कोई उधर खड़ा है, कोई उधर खड़ा है, जिससे चाइना जो है वो रेंज में है, लेकिन चाइना के मिसाइल जो हैं उनकी रेंज में अमेरिका नहीं है। अच्छा, अब मिडल ईस्ट को बेस बनाए तो भी मुसलमान मरेगा, और पाकिस्तान जो है इसके लिए फिर वो हार्ड फैसला करना होगा कि जो जनरल परवेज मुशर्रफ से करवाया था उसने बुश ने कि यू आर विद अस और विद देम, और पाकिस्तान के लिए बड़ा मुश्किल फैसला होगा कि वो चाइना के साथ खड़ा हो या अमेरिका के साथ खड़ा हो। लेकिन बहरहाल कोई बड़ी जंग जो है वो होने वाली है, जिसकी खबर जो है वो दी है, यानी यही जो दुनिया और आखिरत का, एक दुनिया वाले और एक आखिरत वाले, ये अब उसके दरमियान जो है वो खड़े होंगे। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान मजीद में ये बताया जा रहा है कि आप खबरदार करें, कुरान हम आप पर इसलिए नाजिल कर रहे हैं कि आप खबरदार करें उस बड़ी जंग के बारे में जो खास अल्लाह की तरफ से होगी, और इसलिए कि आप खुशखबरी दें उन ईमान वालों को जो नेक अमल करते हैं कि उनके लिए बहुत बड़ा अजर है। मा किसी न फी ही अबदा, उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। वयुंदिर अल्लज़ीना क़ालु तख़ज़ल्लाहु वलदा, और इसलिए कि खबरदार करें कुरान उन लोगों को जो कहते हैं कि अल्लाह का भी कोई बेटा है, ये कौन है, ये ईसाई है, कि ये सारा जो निजाम है इस दुनिया में राइज हुआ है इसके प्रमोटर्स कौन है, वो ईसाई है। यानी इसमें मुफाद यहूदी उठाएगा, लेकिन इस सारे निजाम के प्रमोटर्स कौन है, वो ईसाई है। मोटे मोटे आप देख लें कि अल्लाह ताला के मुकाबले में इस दुनिया का निजाम जो है वो इसको इटर्नल बनाने वाला वो कौन है, न्यूटन। लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास, ये अल्लाह ताला के खिलाफ ऐलान जंग था। यानी सूरह इखलास में हम कहते हैं कि लम यलिद वलम यूलद, अल्लाह ताला ना किसी का बेटा है ना किसी का बाप है, यानी ना अल्लाह किसी से पैदा हुआ और ना अल्लाह से कोई और चीज पैदा हुई, और मैटर के नीदर भी क्रिएटेड नॉर भी डिस्ट्रॉयड, क्या है कि मैटर जो है ये इटर्नल है और इसके जो 150 के करीब एलिमेंट्स हैं वो हमेशा से हैं, हमेशा रहेंगे। इन्हीं के दरमियान एक्शंस और रिएक्शन से ये कायनात वजूद में आई है, जबकि हम क्या कहते हैं अल्लाह के हुक्म से ये कायनात बनी है, अल्लाह ताला के कलमा कुन से इसका आगाज हुआ, और फिर वो अल्लाह ताला के कलिमात, अल्लाह ताला के ऑर्डर्स वो सारे इन लाइन हुए तो ये कायनात आज इस फॉर्म के अंदर मौजूद है, और अल्लाह ताला ही का फैसला होगा तो ये कायनात जो है ये खत्म हो जाएगी। ये है वो दोनों तरफ आमने सामने से। दूसरा, रूहानियत जो थी उसकी नफी जो है वो डार्विन ने की है, यानी अल्लाह के मुकाबले में मादे को लाकर खड़ा किया न्यूटन ने, ही इज अ क्रिश्चियन, और डार्विन उसने क्या किया, उसने इंसान को साबित किया कि इसमें रूहानियत नहीं है। यानी पिछली सूरत में पढ़ के आया ना कि रूह, इस्लाम का सारा बेस क्या है कि इंसान का एक रूहानी वजूद है। वो जो हमने सोचा ना कि इंसान हैवान तो है लेकिन निरा हैवान नहीं, इसमें एक सॉफ्टवेयर अल्लाह ताला ने इंस्टॉल किया कि जिसकी बुनियाद पर ये खुद फैसला करता है कि मैंने खाना कि नहीं खाना, पीना कि नहीं पीना, रिटेलिएट करना कि नहीं, या मैंने सेक्स करना कि नहीं। इसके मुकाबले में डार्विन ने आकर साबित किया कि इंसान इज नो मोर देन एन एनिमल। तो अब अल्लाह ताला की उस, यानी वो जो दीन का तसव्वुर, वो जो कुरान का तसव्वुर है, जो कुरान ने पेश किया था तसव्वुर इंसानियत का, इस कायनात का, उसके मुकाबले में
जो बड़े स्टार्स दो आए वो ईसाइयों की तरफ से आए, और ईसाई कौन है? जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा मानते हैं। तो कुरान मजीद उनको वॉर्न करने के लिए आया है, वह युनज़िर अल्लज़ीना क़ालू इत्तख़ज़ अल्लाहु वलदा, और ताकि वो कुरान खबरदार करे उन लोगों को जो कहते हैं कि अल्लाह ने भी किसी को बेटा बनाया है। मालहुम बिही मिन इल्मिन, जिसके लिए जो बात कहने के लिए उनके पास कोई इल्म नहीं है। वलाले आबाहिम, ना उनके बाप दादों के पास था। बाइबल में कहीं नहीं लिखा हुआ कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे थे। ज्यादा से ज्यादा जो बाइबल में कहते हैं ईसा अलैहिस्सलाम मेरा और तुम्हारा आसमानी बाप, ये तो रब के मानों में हुआ है, पालने वाले के मानों में। लेकिन उन्हें तय्यून के साथ कहा कि मैं अल्लाह का बेटा हूं, ये बाइबल में कहीं नहीं। मालूम में ही मिन इल्मिन, जिसके लिए उनके पास कोई इल्म नहीं, ना उनके पास, वला आबाहिम, ना उनके बाप दादों के पास। कबूरत कलिमतन तखरुज मिन अफवाहिम, वो बस बहुत बड़ी बात अपने मुंह से निकाल रहे हैं। यकूलूना इल्ला कज़बा, वो सरासर झूठ कह रहे हैं। फला अल्लाह का बाखिरुन नफ्सा का अला आथारे। अब आज जो हालात हैं, वो जो मौलाना हाली ने वो जो मनाजात की थी, मनाजात बा हुजूर सरवरे कायनात, कि ए खासा ए खासान रसूल, वक्त पे दुआ है उम्मत पे तेरी आंखें, अजब वक्त पड़ा है। वो दीन जो बड़ी शान से निकला था वतन से, परदेश में वो आज गरीबुल गुरबा है। और जो मुसद्दस के टाइटल पर उनके दो अशार हैं कि पस्ती का कोई हद से गुजरना देखे, इस्लाम का गिरकर न उभरना देखे, माने ना कभी कि मद है हर जजर के बाद दरिया का हमारे जो उतरना देखे। वो तो जो था ना था उस वक्त के पूरा मुस्लिम वर्ल्ड, उस वक्त कॉलोनियल रूल के अंडर था, उस वक्त हाली ये शेर कह रहे थे। आज क्या है, हिंदुस्तान में जो सबसे बड़ी मुसलमान मुल्क है तादाद आबादी के अतबार से, वो हिंदुस्तान है। वहां आज मुसलमान के साथ क्या हो रहा है, कश्मीर में क्या हो रहा है, फिलिस्तीन में क्या हो रहा है, और पाकिस्तान में भी हमारे सहाबे इक्तदार, हमारे सियासतदान, वो सब इस्लाम दुश्मन बैठे हुए। वो कोई भी सियासी पार्टी हो, उसमें जो करता करता लोग हैं वो सेकुलर है। मुसलमान जरूर हैं अल्लाह के फजल व करम से, लेकिन सेकुलर माइंडेड है। तो आज की उस कैफियत को अब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने रोयत कराई होगी। आपने मुस्तकबिल की खबरें दी हैं, ये सारे जो फितने हैं, अब तो वो खबरें सोशल मीडिया पर आ रही हैं, सारी अहादीस वगैरह भी, कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था कि ऐसा होगा, ऐसा होगा, ऐसा होगा, ऐसा होगा। तो अगर आप बता रहे थे कि ऐसा होगा, तो आपके दिल पर क्या बीतती होगी कि मेरी उम्मत के साथ ये होगा, मेरी उम्मत के साथ ऐसा होगा, मेरे मुसलमान, मेरी उम्मत ऐसे पिटेगी, मेरी उम्मत पर ये जुल्म ढाया जाएगा। फला अल्लाह का बाखिरु नफ्सा का अला आथारे। तो ऐ नबी, क्या आप अपने आप को हलाक कर लेंगे उनके पीछे? इल्लम यूमिनु बिहादल हदीसी असफा, गम के मारे कि वो इस हदीस पर यानी कुरान पर ईमान नहीं ला रहे। इन्ना जालना मा अलल अर्द ज़ीनत अल्लाह, यकीनन जमीन पर जो कुछ है हम उसको, हमने उसको इसके रहने वालों के लिए, इंसानों के लिए बड़ा पुरकशिश बनाया है। ली नबलुहुम, ताकि हम इन्हें आजमाएं, अय्युहुम अहसनु अमला, कि इनमें से अच्छे अमल करने वाला कौन है। व इन्ना लजाइलूना मा अलैहा सईदन जुरुज़ा, और यकीनन एक दिन हम इसको एक चटियल मैदान बना देने वाले हैं। ये भी क्या है कि वो जो मादियत वाला जहन है वो क्या कहता है कि मैटर कैन नीदर बी डिस्ट्रॉयड। कुरान क्या कहता है कि ये कायनात एक दिन तबाह होनी है। तो ये वो सारा मेटीरियलिस्ट अप्रोच एंड इस्लामिक अप्रोच। وشفاء لما في الصدور وإذا مرضت فهو يشفيني